वीडियो बना ले। ये हमसफर एक्सप्रेस है। ये कौन सी है? शताब्दी लिखा तो कोलकाता मेट्रो। वाओ, इंडियन आर्मी रेलवे। हम तो वीडियो बनाएंगे। राजधानी एक्सप्रेस। राजधानी AC 2 ऊपर से ये तुम ले सकते सीटें हैं। हाँ, सभी की सीटें ये हो गया तुम्हारा LHB को जो चल रहा है AC चेयर वाला हो गया, और वो तुम्हारा हो गया स्लीपर वाला। नहीं, वो भी AC है। ये है चेयर वाला है, वो स्लीपर वाला है AC का। LHB में LHB वाला लो जो राजधानी वाला है ना? नहीं, राजधानी का ही है। कौन ये? और क्या वो राजधानी सीटें हैं। पहली बार हम देखे थे, दोनों पे चलता नहीं देखे। टच मत करना।